यहाँ एक जादुई गांव के बारे में एक छोटी कहानी है। एक हरे भरे जंगल के बीच में मर्त्य दुनिया से छिपा हुआ एथेरिया का जादुई गांव था। ग्रामीणों के पास जादुई उपहार थे जो उन्हें विरासत में मिले थे। पीढ़ियों के माध्यम से लूना थी जो सितारों के साथ संवाद कर सकती थी, फिन जो एक स्पर्श से फूल खिला सकता था, और एरिया जिसकी आवाज घायलों को ठीक कर सकती थी। एक दिन एक युवा यात्री ठोकर मार गया। एथेरिया ग्रामीणों ने उसका स्वागत किया, अपना जादू और ज्ञान साझा किया। जैसे ही वह जाने की तैयारी कर रहा था, उन्होंने उसे एक छोटा क्रिस्टल उपहार में दिया जिसमें उनके जादू की एक चिंगारी भर दी गई थी। उस दिन से यात्री आर ने अपने साथ एथेरिया का जादू रखा। जहां भी गया आश्चर्य और खुशी फैलाता रहा, और जब भी वह गांव लौटता ग्रामीण मुस्कुराते, यह जानकर कि उनका जादू उसके माध्यम से जीवित है। क्या प्रकार कहानी में आप किस प्रकार की जादुई क्षमताओं को शामिल करना चाहेंगे?